भी हम जा रहे हैं गौशाला में, यानी कि पीपल फॉर एनिमल में। हमारे शानेश्वर जी गांव में ही है गौशाला। तो फिर क्या मोला को लेके फाइनली गौशाला में पहुंच जाते हैं। फिर हमको सबसे पहले दिख जाता है कबूतर कि किनके पैर टूटे हुए थे या फिर किनके पंख टूटे हुए थे। तो देख के हमारी नजर जाती है डॉग पर, जो कि एक डॉग नहीं था, तीन तीन डॉग थे। एक नाक टूटा हुआ था, एक के कान टूटा हुआ था और एक ने किसी को काटा हुआ था। तो देख के हमारी नजर जाती है मोर पर, इनके पंख में कुछ प्रॉब्लम हो रही थी। तो फिर इनको देख के हम आगे की ओर बढ़ जाते हैं। थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर तो इतनी बढ़िया फैसिलिटी थी। यहाँ पर तो पक्षियों के लिए दाने देने के लिए और यहाँ पर तो पक्षियों के लिए झूले भी थे। इनको देख के हम बाहर निकल जाते हैं। बाहर निकलते ही हमको दिख जाती है गौ माता, इनके एक पैर में प्रॉब्लम थी। फिर हम देखते हैं खरगोश को, कि ये खरगोश इतने प्यारे थे। फिर खरगोश को देख के हम चले जाते हैं दुधिया तालाब को देखने, जो कि यहाँ से कुछ ही मीटर दूर है। फिर हम पुल को टालते ही दुधिया तालाब आ जाता है। फिर हम दुधिया तालाब को देखते हैं कि यहाँ पर तो बहुत सारा पानी, तो क्या ही व्यू लग रहा था। फिर हम दुधिया तालाब को देख के घर की ओर बढ़ जाते हैं। और आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।